afternoon all of you. Now we discuss the next chapter, Fundamental Principles of Microbiology. So, what is the microbiology? Microbiology is a branch of biological science and includes the study of microscopic living beings, both plant and animal. Means the microbiology ye kya hai? बायोलॉजिकल साइंस की ब्रांच है विच इंक्लूड माइक्रोस्कोपिक स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. जो माइक्रोस्कोपिक स्टडी होती है, जो हमारे नेकेड आई से हम देख नहीं पाते, ऐसे वायरसेस ऐसे बैक्टीरिया हम माइक्रोस्कोप में देखते हैं, उसकी स्टडी करती है. तो वैसे माइक्रोस्कोपिक स्टडी होती है बोथ प्लांट एंड एनिमल, सच एज बैक्टीरिया, ईस्ट, मोल्ड्स, अल्गी एंड प्रोटोजोआ. It is called as a microbiology. So, what is microbiology? Microbiology is a branch of biological science. ये क्या है? Simply branch of biological science and includes the study of microscopic of living organism. ये क्या करता है? Microscopic study करता है living organism of plant and animal. It is called as a microbiology. Then, the term microbe is taken from a range and means a microscopic organism or a microorganism. Microbe means क्या? Microbes means French में उन्होंने denominate किया है as a microorganism या फिर microorganism. Means simply microbes means microorganism. ठीक है? Then being usually applied to a pathogenic form. The term microbe and the germs are probably synonymous with a bacterium. Means microbe उसका synonym क्या है? Bacterium. उसको हम probably synonymous bacterium भी बोल सकते हैं. In this book the major portion of material is devoted to the study of organism classified with the bacteria. Then the bacteria belong to a group of living organism known as microbes. बैक्टीरिया क्या है? लिविंग ऑर्गेनिज्म की ग्रुप में का है, उसको क्या बोलते हैं हम? माइक्रोब्स. बैक्टीरिया बिलोंग टू द ग्रुप ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म विच इज नोन एज अ माइक्रोब्स. देन विदाउट डिस्टिंक्शन रिगार्डिंग वेदर दे आर अ प्लांट और एनिमल, दे आर सो कॉल्ड बिकॉज ऑफ देयर स्मॉल साइज. बैक्टीरिया यानी क्या? उसका एक सा ग्रुप होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, उसको ही क्या बोलते हैं हम? माइक्रोब्स. ठीक है? देन विच इज रिगार्डिंग वेदर दे आर अ प्लांट और एनिमल, वो कौन सा भी रहो, प्लांट स्पेसिस में का रहो या फिर एनिमल स्पेसिस में का रहो, एनी बैक्टीरिया विच इज नोन एज अ माइक्रोब्स. देन All the cells are small, but bacteria do not exist as a parent of organism. They exist as a single cell. Bacteria kya hai? Exist as a single cell. They absorb their nutrients through their cell membrane, exhibit very high metabolic rates, and have a rapid rate of multiplication. Bacteria kya hai? सिंगल सेल एग्जिस्ट करता है एंड दे एब्जॉर्ब देयर न्यूट्रिएंट्स थ्रू देयर सेल मेम्ब्रेन. वो अपना न्यूट्रिएंट्स कहाँ से एब्जॉर्ब करता है? थ्रू देयर सेल मेम्ब्रेन. वेरी हाई मेटाबॉलिक रेट बैक्टीरिया का क्या है? वेरी हाई मेटाबॉलिक रेट होता है एंड रैपिड रेट ऑफ मल्टीप्लीकेशन. एंड रैपिड रेट होता है मल्टीप्लीकेशन का. एक बैक्टीरिया रहा तो उसका मल्टीप्लीकेशन होता है. देन द स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म is a basic prerequisite because bacteria resume as living models, that is except for a few highly evolved functions like a nervous reaction and mental activities. The microbes not only are important in every phase of human life but furnish unparalleled models for the study of underlying and really intimate physiological and biochemical mechanism and genetic anatomy of all living organism in all kingdoms. Then we move to the classification of living worlds. Living worlds is divided into five kingdoms proposed by Whitaker.
The first is Monera, second is Protista, third is Plauti, fourth is Fungi and fifth is Animalia. So, क्या है क्लासिफिकेशन? लिविंग वर्ल्ड का क्लासिफिकेशन किया है फाइव किंगडम में, विच इज डिस्कवर्ड बाय द विटकर. द फर्स्ट क्लासिफिकेशन इज मोनेरा, सेकंड इज प्रोटिस्टा, थर्ड इज प्लाउटी, फोर्थ इज फंगी एंड लास्ट इज एनिमलिया. अमोंग दिस प्रोटिस्टा कॉम्प्राइजेस ऑफ ओनली यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म. अमोंग दिस जो ये पांच क्लासिफिकेशन है उसमें का जो सेकंड नंबर का प्रोटिस्टा है वो है ओनली यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म. देयरफॉर प्रोटिस्टा यूजुअली इंक्लूड बैक्टीरिया, अल्गी, फंगी एंड प्रोटोजोआ. वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होने के वजह से वो क्या कंटेन करता है? बैक्टीरिया, अल्गी, फंगस एंड प्रोटोजोआ. देन द बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और टैक्सोनॉमी इज द सिस्टेमेटिक अरेंजमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म इन अ ग्रुप ऑफ कैटेगरीज कॉल्ड एज टैक्सा. अगर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और टैक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशन होता है, यानी कि मीन्स द टैक्सोनॉमी मीन्स अ सिस्टेमेटिक अरेंजमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म इन अ ग्रुप और कैटेगरी कॉल्ड एज टैक्सा. एखादा ऑर्गेनिज्म है, यानी कि फाइव प्लांट किंगडम है, उसके कुछ ऑर्गेनिज्म है, उसका अगर सिस्टमैटिक अरेंजमेंट, उसका क्लासिफिकेशन कर रहे हैं हम सिस्टमैटिकली, उसके डिवीजन के ऊपर से, उसके स्पेसिस के, जीन्स के वजह से, उसका सिस्टमैटिकली जो अरेंजमेंट क्लासिफाइड कर रहे हैं उस कैटेगरी को हम बोल सकते हैं टैक्सा. देन अकॉर्डिंग टू द सम डिफाइनेड स्कीम साइंटिफिक नेम्स आर गिवन टू ऑर्गेनिज्म and taxa after adequate study, publication of descriptions and other formalities. Systematic naming constitute the science of nomenclature. क्या बताए? Systematic name are given to the organism and taxa after adequate study. टेक्सा कब दिया जाता है? जब हम उस स्पेसिस के एडिक्वेट स्टडी करते हैं, उसका साइंटिफिक नेम ढूंढते हैं, उसके बाद उसका पब्लिकेशन, उसका डिस्क्रिप्शन एंड अदर फॉर्मेलिटीज जब हम पूरी करते हैं तब हम उसे सिस्टमैटिकली अरेंज कर सकते हैं. देन बैक्टीरिया आर प्रोकैरियोट्स विदाउट क्लोरोफिल. बैक्टीरिया क्या है? प्रोकैरियोट्स है विदाउट क्लोरोफिल ए. देन based on these defined scientists have drawn up different system of classification because of obscure or moot relationship between a bacteria have been generally obscure or moot relationship between bacteria classification have involved mainly as a descriptive keys for identification of microbes. Then the classification of बैक्टीरियोलॉजी, तो फर्स्ट इज द यूनिट क्लासिफिकेशन, उसमें है स्पेसिस, सेकंड इज जीनस, थर्ड इज स्ट्रेन, फोर्थ इज क्लोन्स एंड फिफ्थ इज टाइप स्पेसिस. सो वी डिस्कस द फर्स्ट इज स्पेसिस. स्पेसिस इज अ सिंगल काइंड ऑफ बैक्टीरियम. स्पेसिस क्या है? सिंगल काइंड ऑफ बैक्टीरियम, उसमें सिंगल बैक्टीरिया है. ठीक है. ऑल इंडिविजुअल सेल्स ऑफ विच आर आइडेंटिकल और नियरली सो. ऑल इंडिविजुअल सेल्स, जो स्पेसिस के जो सेल्स होते हैं वो आइडेंटिकल होते हैं या फिर इजिली आइडेंटिफाई हो जाते हैं. एंड In actuality, this identity of cells rarely exists and this identity are rarely exist होती. Means the species means क्या है? Single kind of bacterium है और जो उसकी species होती है वो क्या होती है? Nearly या फिर particularly identify होती है, इसको बोलते हैं हम species. Then is second genus. Genus is a group of species, all of which bears a sufficient
resembles to one another to be considered closely related and easily distinguishable from the members of other Gracie or genera. Genus means क्या है? Is a group of species of all which bears a sufficient resemblance to one another. यानी कि ऐसा species है जिसमें resemble होता है one another. यानी कि genus की जो species है, जैसे हमारे बहन भाई, तो ये क्या है? Identify होते हैं. उसका genus एक है, जीन एक है, तो हम resembly identify कर सकते हैं. ऐसे genus ये क्या है? Group of species है. All of which bears a sufficient resemblance to one another में resemblance होता है, to be considered closely related and easily distinguished from a members of other Gracie and genera, which is a closely related to easily distinguished होते हैं from the members of Gracie and genera. Then third is strain. Strain is a microbe is a particular example. Strain क्या है? Strain of microbes is a particular example specimen or culture of given species. Strain means क्या? Microbe का particular example है species or culture of given species. Then strain may or may not show temporary or minor differences which are referred to as a strain differences. Strain क्या है? कभी वो शो भी करता है temporary या minor difference, या भी कभी नहीं भी करता है. Then next is colony. Strain समझ में आया? Strain क्या है? Example of specimen or culture of given species. Then strain क्या करता है? May not be show temporary or minor differences which are referred to as a strain differences. वो क्या करता है? कभी कभी शो भी करता है, यानी कि डिफरेंस शो भी करता है या फिर नहीं भी करता है टू द अदर स्ट्रेन डिफरेंसेस. देन नेक्स्ट इज क्लोन्स. इज अ स्ट्रेन ऑफ माइक्रोब्स डिराइव फ्रॉम अ सिंगल सेल. क्लोन क्या है? स्ट्रेन ऑफ माइक्रोब्स डिराइव फ्रॉम सिंगल सेल, यानी कि स्ट्रेन ऑफ माइक्रोब्स सिंगल सेल फ्रॉम डिराइव फ्रॉम द सिंगल सेल एंड देयर फॉर असेक्सुअली प्रोपोगेटेड. क्लोन्स ऑफ मैमलियन टिश्यू सेल्स आर मच यूज इन अ टिश्यू कल्चर फॉर वीरोलॉजी. क्लोन्स ऑफ मैमलियन टिश्यू, जो क्लोन्स होते हैं मैमलियन टिश्यू सेल्स के, वो यूज होते हैं टिश्यू कल्चर फॉर अ वीरोलॉजी में स्टडी करने के लिए वो टिश्यू कल्चर में यूज करते हैं क्लोन्स. देन लास्ट इज अ टाइप स्पेसिस. There are a certain central types of bacteria, example pyrogens, subtilis, etc. Each of these is a well-known thoroughly studied, easily identificable, specific representative of genus or group of species. ये क्या है? Type of species. Type of species यानी दो species बताया है bacteria के. First is pyrogens and second is subtilis. फर्स्ट कौन सा है? पायरोजन्स एंड सेकंड इज सबटिलिस. ईच ऑफ दिस इज वेल नोन थ्रूली अ स्टडी. ये दोनों बैक्टीरिया वेल नोन है, यानी कि उनके ऊपर स्टडी किया है और हमको वो वेल नोन है. इजीली आइडेंटिफिकेबल स्टडी स्पेसिस रिप्रेजेंटेटिव ऑफ जीनस ऑफ ग्रोथ ऑफ स्पेसिस. इट इज स्पोकन एज अ टाइप ऑफ टाइप स्पेसिस. जो ये स्पेसीज होते हैं उसकी स्टडी की जाती है, रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जीनस में, और उनका जो ग्रुप रहता है उसको हम बोल सकते हैं टाइप स्पेसीज ऑफ दैट जीनस और दैट ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म. देन नेक्स्ट इज देयर आर अ फोर अप्रोचेस टू माइक्रोबियल क्लासिफिकेशन. सो फर्स्ट अप्रोच इज क्लासिकल अप्रोच. सेकेंड इज Adansonian approach, that is the numerical taxonomy. Third is genetic or molecular approach, and last is numerical taxonomy. So now we'll discuss the first is classical approach. The classical approach are classified is based on numerous properties.
क्लासिकल अप्रोच ये क्लासिफाइड हो रहा है, उसके और टाइप्स पढ़ रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ न्यूमेरिकल प्रॉपर्टीज, फॉर एग्जांपल मॉर्फोलॉजिकल, कल्चरल, न्यूट्रिटिव, बायोकेमिकल, फिजियोलॉजिकल, स्टेरोलॉजिक, बैक्टीरियोफेज, ससेप्टिबिलिटी, पैथोजेनिक एंड जेनेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ ऑर्गेनिज्म। क्लासिकल अप्रोच क्या है उसका, न्यूमेरिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर से और क्लासिफिकेशन होता है। फॉर एग्जांपल मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन मींस क्या, जो एखादा ड्रग होता है उसका जो मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर होता है वो, उसका कलर क्या है, उसका ऑर्डर क्या है, जो नेकेड आइट से हम देख सकते उसको बोलते हैं हम मॉर्फोलॉजिकल स्टडी। तो मॉर्फोलॉजिकल स्टडी में क्या आएगा, हम उसके ऊपर हम उसकी स्टडी कर रहे हैं, उसका कलर देख रहे हैं नेकेड आइट से, उसका ऑर्डर देख ऑर्डर स्मेल कर रहे हैं, या फिर उसका टेक्सचर क्या है, उसका साइज क्या है, उसका शेप क्या है, वो कितना लेंथ में है, ये सब स्टडी किस में आती है, मॉर्फोलॉजिकल। एंड देन कल्चरल स्टडी, कल्चरल स्टडी यानी कल्चरल स्टडी, न्यूट्रिटिव स्टडी, बायोकेमिकल स्टडी, फिजियोलॉजिकल स्टडी, स्टेरियोलॉजिकल, बैक्टीरियोफेजेस एक्सेट्रा, ये क्या हो गया हमारा क्लासिकल अप्रोच। देन नेक्स्ट है न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी और एडन्सोनियन अप्रोच, इट रिजेंबल्स द क्लासिकल अप्रोच। ये क्या है, रिजेंबल्स टू अ क्लासिकल अप्रोच, यानी कि एज क्लासिकल अप्रोच की तरह है। इन दैट लार्ज नंबर ऑफ कैरेक्टरिस्टिक आर डिटरमाइंड फॉर ईच ऑर्गेनिज्म ऑफ अ ग्रुप, क्या करता है इसमें, लार्ज नंबर ऑफ कैरेक्टरिस्टिक आर डिटरमाइंड, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है स्पेसीज है वो लार्ज नंबर में ये डिटरमाइन करता है न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी ऑफ ईच ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म। देन बट ईच फेनोटिपिक कैरेक्टरिस्टिक इज गिवन इक्वल मेरिट rather than placing more weight on such a characteristics than on others. Then third is a genetic or molecular approach. Genetic or molecular approach, phenotypic characteristics of any given organism are the expression of large number of genes, that control the expression of genes is ultimately determined by DNA back sequence of bacteria. Genetic approach में क्या बताया है, ये क्या है, phenotypic characteristics of given organism and the expression of large number of genes that control the expression of genes, जो large number एक्सप्रेशन होते हैं जीन्स के वो कंट्रोल करता है एक्सप्रेशन ऑफ जीन्स, इज अल्टीमेटली डिटरमाइंड बाय डीएनए बैक सीक्वेंस ऑफ बैक्टीरिया। देन लास्ट इज न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी इसमें आता है आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर। फर्स्टली हमने क्या देखा, देयर आर फोर टाइप्स ऑफ अप्रोचेस, कौन से क्लासिकल अप्रोच, एडन्सोनियन अप्रोच दैट इज द न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, देन जेनेटिक और मॉलिकुलर अप्रोच एंड लास्ट इज न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में ही दिया है आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर। सो द आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर, ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स इन और ऑन द लेबोरेटरी मीडियम इज नोन एज अ कल्चर, मीन्स जो माइक्रोब्स की ग्रोथ होती है लेबोरेटरी में उसको क्या बोलते हैं हम, कल्चर। मीन्स द ग्रोथ ऑफ माइक्रोब्स इन और ऑन लेबोरेटरी मीडियम इज नोन एज अ कल्चर। कल्चर मीन्स क्या, ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन लेबोरेटरी मीडियम, लेबोरेटरी मीडियम में जो माइक्रोब्स की ग्रोथ होती है उसको ही बोलते हैं हम कल्चर। देन द ग्रोथ ऑफ दिस टाइप ऑन अ सॉलिड मीडियम विच हैज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ सिंगल सेल और स्पोर इज टर्म एज अ कॉलोनी। ठीक है, फर्स्ट क्या है, माइक्रोब की जो ग्रोथ होती है लेबोरेटरी में उसको हम कल्चर बोलते हैं। एंड अ ग्रोथ ऑफ दिस टाइप ऑफ सॉलिड मीडियम, जो ग्रोथ हो रही है माइक्रोब्स की इन सॉलिड मीडियम में, विच हैज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ सिंगल सेल और स्पोर, विच हैज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ सिंगल सेल, उसकी एक ही स्ट्रे
मेंटेन होती है, यानी कि एक ही बैक्टीरिया एक ही माइक्रोब्स उसमें प्रेजेंट होती है, उसको क्या बोलते हैं हम, कॉलोनी। कॉलोनी समझ में आया क्या? कॉलोनी यानी क्या? ऐसा ग्रोथ मीडियम जो सॉलिड स्टेट में है विच हैज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ सिंगल सेल, जिसमें सॉलिड स्टेट में तो ग्रोथ हो रही है उसकी माइक्रोब्स की, पर वो माइक्रोब जो है वो सिंगल स्ट्रेन में है, उसका एक ही स्पेसीज है उसमें, तो उसको बोलते हैं हम कॉलोनी। देन अ कल्चर विच कंटेन ओनली वन स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स इज टर्म एज अ पुअर कल्चर। पुअर कल्चर यानी क्या? ऐसा कल्चर जिसमें वन स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स, उसमें एक ही स्पेसीज होती है माइक्रोब्स की, उसको ही बोलते हैं हम पुअर कल्चर। देन एंड द कल्चर विच कंटेन अ सेवरल स्पेसीज इज कॉल्ड एज अ मिक्स कल्चर। देन मिक्स कल्चर किसको बोलते हैं हम? सेवरल स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स, वन स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स अगर प्रेजेंट रहा तो उसको बोलते हैं हम पुअर कल्चर। एंड द सेवरल स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स आर प्रेजेंट इन द कल्चर इज कॉल्ड एज अ मिक्स कल्चर। समझ में आया? फोर पॉइंट्स। फर्स्ट एक कल्चर, कल्चर यानी क्या? ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन और लेबोरेटरी मीडियम, लेबोरेटरी मीडियम में जो ग्रोथ होती है माइक्रोब्स की उसको बोलते हैं हम कल्चर। देन अ ग्रोथ ऑफ दिस टाइप ऑफ सॉलिड मीडियम विच हैज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ सिंगल सेल और स्पोर इज कॉल्ड एज अ कॉलोनी। कॉलोनी यानी क्या? ऐसी ग्रोथ उसमें सॉलिड स्टेट में उसकी ग्रोथ हो रही है और विच इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ सिंगल सेल, यानी कि सिंगल माइक्रोब जिसमें प्रेजेंट रहता है उसको बोलते हैं हम कॉलोनी। एंड द कल्चर विच कंटेन ओनली वन स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स इज कॉल्ड एज अ पुअर कल्चर। पुअर कल्चर यानी क्या? ओनली वन स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स विच कंटेन, इट इज कॉल्ड एज अ पुअर कल्चर। एंड देन मिक्स कल्चर, मिक्स कल्चर यानी क्या? विच कंटेन अ सेवरल स्पेसीज ऑफ माइक्रोब्स विच इज कॉल्ड एज अ मिक्स कल्चर। ये हो गया हमारा आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर। देन माइक्रोब्स आर यूबिक्विटस, इट इज अ वेरी डिफिकल्ट टू ऑब्टेन अ प्योर कल्चर ऑफ बैक्टीरिया इन नेचर। क्या बोलते हैं? इट इज अ वेरी डिफिकल्ट, यानी कि पुअर कल्चर जो रहता है, यानी कि वन स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया जो प्रेजेंट रहता है पुअर कल्चर में विच इज नॉट ऑब्टेन इन अ नेचर, इजीली ऑब्टेन नहीं होता, दे यूजुअली एग्जिस्ट एज अ मिक्स कल्चर इन देयर नेचुरल हैबिटेट्स, बट इट इज एसेंशियल टू हैव अ प्योर कल्चर ऑफ द ऑर्गेनिज्म बिफोर वन कैन स्टडी इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स। To obtain organism in a poor culture, various techniques have been employed. देखो इसमें क्या बताया है, poor culture का जो ये poor culture of bacteria रहता है वो difficult, तो उसको obtain करने के लिए various techniques यहाँ पर दी है। तो first technique is direct transfer technique, second is single cell isolation technique, then third is streak plate technique, fourth is सीरियल डायलूशन टेक्निक, एंड फिफ्थ इज पोर प्लेट टेक्निक, एंड लास्ट इज एनिमल इनोक्यूलेशन टेक्निक। तो इसकी ये जो छह टेक्निक है इसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, पुअर कल्चर ऑफ बैक्टीरिया हम डिटरमाइन कर सकते हैं।